दोस्तों ये गरीब सा बच्चा टेबल पर बैठा स्नैक्स खा रहा होता है कि तभी इसके पास ये आदमी बैठ जाता है और टेबल पर अपना आईफोन रख देता है। ये बच्चा इस आईफोन को बड़े ही ध्यान से देख रहा होता है और इस आईफोन को देखकर इस बच्चे का इसे छूने का मन करता है। फिर ये उस आदमी की ओर देखता है और अपने हाथों को साफ करने लगता है और जैसे ये इस आईफोन को छूने लगता है कि तभी वो आदमी इसके हाथ पर हाथ मारता है। आगे इस बच्चे के साथ क्या होता है पर वो देखने से पहले सोचो अगर तुम उस बच्चे की जगह पर होते तो तुम क्या करते? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब के बटन को घिसा डालो और लाइक मार के अपना प्यार दिखाओ। इस आदमी के इस बर्ताव से ये बच्चा बहुत दुखी हो जाता है और बड़े ही दुखी मन से ये बच्चा वहाँ से चला जाता है।